6316 के ख़राब विसल का साउंड है, लेकिन स्पीड में भाई बादशाह, इसमें कोई शक नहीं है। बड़ा बीमार सा विसल तो इसने दे दिया है साहिवाल से निकलते। और so finally after 2 minutes we are leaving Sahiwal railway station. आपका स्टॉप नहीं आया? नहीं, कोडक पे जाना। साहिवाल का प्लेटफॉर्म माशाअल्लाह काफ़ी बड़ा है। 19-20 डिब्बों की ट्रेन आराम से आ जाती है और प्लेटफॉर्म नहीं ख़त्म होता। आजो, बेपर्दगी नहीं हो रही, आजो। Let us have some other checking sounds from Sahiwal while leaving Sahiwal. साहिवाल से बड़ी बेहतरीन एक्सेलरेशन साउंड्स को देते हुए हम निकल चुके हैं, सुनते हुए निकल चुके हैं। अभी जो है अपना अगला जो स्टॉप है शेड्यूल्ड वो है रायविंड, उसके बाद कोट लखपत एंड देन लाहौर जंक्शन। तो 7 बजे साहिवाल से निकलने के बाद यूसुफ वाला क्रॉस कर रहे हैं। कोल पावर प्लांट अभी थोड़ी देर बाद आएगा, लेकिन ये जो बड़ा वसी यार्ड है इसका, कोल ट्रेन आकर यहाँ पर कोयला अनलोड करती हैं। तो पीएलसी फिलहाल अप साइड की चल रही है, पीएलसी लेकर गाड़ी फिर से स्पीड पकड़ेगी। शीशा बहुत गंदा है, यहाँ से वीडियो बनाना बहुत मुश्किल है।
अरे रुकाना तो बढ़ गया। ले जी, हमने रिसेंटली रलाला क्रॉस किया तो कॉशन की वजह से बिल्कुल ही डेड स्लो। रेनाला क्रॉस किया था जी, डेड स्लो होना पड़ा ट्रेन को। यहाँ पर किसी वजह से मे बी या कॉशन मे बी PLC कुछ भी हो सकता है, वजह मालूम नहीं है। अब जो है ना ZC30 6316 फिर से बदतमीज़ होने को तैयार है। आज बहुत ही बदतमीज़ चल रहा है ये। 115 कांस्टेंट यार, मतलब 117 118 भी गया है, लेकिन अगर उसको एवरेज लगाएं तो 115 कांस्टेंट। तो इस स्पीड में आप खिड़की के अंदर से ब्लॉग बना सकते हैं। इकॉनमी में बैठे हो तो खिड़की से बाहर बहुत खतरे वाली बात है, इसलिए आज ज़्यादा रिस्क लेना अच्छी बात नहीं है। अंदर से ही लगे हुए हैं इस वक्त, तो डेड स्लो हो गया चल रहा है, तो उसकी चेकिंग देखने सुनने आए हैं।
लो जी, वक्त हो रहा है दोस्तों 10:40। राइविंग जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर हम अराइव हुए और बहुत ही प्यारा कर्व में जो ये प्लेटफॉर्म है ये बड़ा प्यारा लगता है। जब हम निकलेंगे जब भी आपको इंशाल्लाह दिखाऊंगा। राइविंग जंक्शन का जो प्लेटफॉर्म नंबर 1 है अप साइड के लिए, जब गाड़ी यहाँ स्टॉप करती है या एंटर होती है तो कर्व में लीव करती है। तो अपडेट ये देनी है, पेडेस्ट्रियन ब्रिज बन रहा है, काम शाम जारी है, ब्रिज वो मौजूद है और कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो जारी है। सो 10:40 वी आर एट 12:40 वी आर एट राइविंग जंक्शन रेलवे स्टेशन। लाहौर जंक्शन से बहुत ही मुशाबा, काफ़ी हद तक मुशाबा कह सकते हैं आप। ये जो सवारियाँ आपको नज़र आ रही हैं ये 9 अप के इंतज़ार में, क्योंकि 15 अप से तो मुसाफिर उतरे हैं और जो बैठे हैं ऑब्वियसली 9 अप हमारे पीछे थी। अभी पत्तों की रेलवे स्टेशन पे ओवरटेक किया उसको। 82 वाली पावर यानी कि HGMU 30 बड़े प्यारे विसल के साथ वहाँ मौजूद थे। डिपार्चर whistle has been done, but damage has been done. गाड़ी started moving. बड़े प्यारे कर्व में इंशाल्लाह हम एग्जिट करेंगे राइवेंट से। यहाँ खंबे होते हैं पिछली साइड पे, आपको पता ही नहीं चलेगा जी। बेहतर बस राइवेंट मैंने इसके बाद नहीं बनानी, थोड़ा सा पकड़ के ओके सर। ऐसा भी होता है कि आपको हाथ मार के लेना।
दोस्तों पूरा 1 बज रहा है। लाहौर का दूसरा मसरूफ़ तरीन रेलवे स्टेशन कोट लखपत रेलवे स्टेशन। 2 मिनट का स्टॉप है यहाँ गाड़ी का। और मुबीन मिलने आए हमसे। सर सब भाई ठीक ठाक है आप? अल्लाह का शुक्र शुक्र माशाल्लाह। बस आपको आपके बॉस से मिलवा दिया, खुश हैं आप? बॉस हमारे उस्ताद मोहतरम माशाल्लाह, मोहब्बत है इनकी कि मैंने नहीं रहा जा सकता मिले बगैर। उन्होंने बड़ा मना किया था लेकिन हम फिर भी आ गए थे। आप बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। जूते खाओगे आप अगर इस तरह से धूप है ना। फ्रॉम मुबीन भाई मिस्टर रेलवे है बच्चों का पसंदीदा। थैंक यू सर। वैसे तलब हो रही थी। थैंक यू। और कैसा रहा माशाल्लाह भाई आप चेक करें। जाती है कि आप 3 नहीं लाए। जाती है, ये जाती है। जैसे अंदर जा रहे चस आ रही है। कराची। अल्लाह हाफिज जी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ले जी 6316 एक बार फिर बदतमीज होने को तैयार। ये इंतहाई बदतमीज है। मीन टू से जब ये आया फेल हुआ, फिर ओवरऑल हुआ, गालिबन फिर फेल हुआ। अब जब आया ना तो वाकई किसी बंदे के पुत्र ने इसको ओवरहाल किया। बड़ी बेहतरीन मेंटेनेंस के बाद आया, ओवरहालिंग के बाद आया। मेंटेनेंस की जरूरत अब है। वाह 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 6316 वाह वाह। ले जी मुलाकात कराते हैं आपकी 10 टाउन और लामा इकबाल के साथ। लामा इकबाल एक्सप्रेस ZCU30 की लीड में। 6312 जी, बहुत प्यारा नंबर है। बात कर रहे थे 6316 की, तो भाई बहुत इम्प्रेस किया इसकी चगिंग ने, इसकी स्पीड ने। और कंटिन्यूस एवरेज स्पीड 115 पे हमें लाहौर तक लेके आया है। ये 100 कमाल है, बाखुदा 100 कमाल है। सर 6316 के बारे में अपने अल्फाज। आउटस्टैंडिंग रहा है, बहुत आउटस्टैंडिंग रहा है। रिसेंटली ओवरऑल होकर सेकंड टाइम आया है। 2 शॉर्ट टाइम पीरियड्स के अंदर अंदर इसके ओवरऑलिंग हुई है। और मेरे ख्याल में इसकी ये 5वीं वर्किंग है अब एक्सप्रेस के साथ। और नज़रों में आया ये परसों जब इसने 42 को लीड किया है 110 पे, उसके बाद से नज़रों में है सबकी। 42 भी याद करेगी कॉन्स्टेंटली। एवरेज 115 हम आ रहे हैं। वो नहीं, उसमें ड्राइवर साहब 110 से ऊपर नहीं है। चला भाई किस्मत तो थी ना। शाम को लेकर यही बहस चलती रही यार, ये 110 तक ही जाएगा, मगर अनएक्सपेक्टेड ये 119 तक गया है। तो बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। उम्मीद करते हैं बेहतर मेंटेन रहेगा जी इंशाल्लाह। अगर 1:21 लाहौर जंक्शन के गालिबन आउटर पे हमें रोक लिया गया। सो फाइनली पहुंच रहे हैं प्लेटफॉर्म नंबर 4 की तरफ। Most probably we are heading towards platform number 2 because of a down वो आई होंगी प्लेटफॉर्म 4 पे, उसका पक्का प्लेटफॉर्म है। बिजू साहब
अंकल जी खड़े रहें, कुछ नहीं कर रहा। दोस्तों 1:20 पे कम हो बेश हम लाहौर पहुंच गए थे। 25 मिनट कर लें, 25 मिनट डिले, और ये कोई डिले कंसीडर होता नहीं है। तो कराची एक्सप्रेस की शान वैसे तो थी, आज 6316 ने अपने ज़बरदस्त स्पीडी रन के साथ बढ़ा दी और ज़िंदगी का यादगार सफ़र रहा आज 15 अब कराची एक्सप्रेस के साथ। लाहौर जंक्शन से दीजिए इजाज़त, सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करके हौसला अफजाई कीजिएगा। 6316 साहब तशरीफ़ ले जा रहे हैं।